L4 L5 डिस्क बल्ज, कैसे हम इसको कायरोप्रैक्टिक मेथड के थ्रू एडजस्ट कर सकते हैं। सो जनरली जो लोग sciatica के पेन से सफ़र कर रहे हैं या जिनको डिस्क बल्ज है, सो जो लोग पेशेंट कंप्लेन करेंगे कि उनको यहाँ से एक दर्द शुरू होगा और ऐसे झंझनाहट होते हुए एड़ी तक जाने के इसमें चांसेस होते हैं। कैसे हम इसको करेक्ट करेंगे देखेंगे। साइड में करवट लेंगे, बॉडी को लूज छोड़ेंगे, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट एंड रिलैक्स। वन मोर।